ताज्या घडामोडींसाठी स्वानन न्यूजला सबस्क्राइब करा आणि बेल आयकॉनवर क्लिक करा आगे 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 नरेंद्र मोदी यांनी तिसऱ्यांदा भारताच्या पंतप्रधान पदाची शपथ आहे तिसऱ्यांदा शपथ घेत मोदींनी हॅट्रिक साधल्यानंतर उल्हासनगर शहरात युवा मोर्चाच्या कार्यकर्त्यांकडूनच जल्लोष साजरा करण्यात आला नेहरू चौकात फटाक्यांची आतिषबाजी आणि लाडू वाटप करून हा जल्लोष साजरा केलाय यावेळी युवा मोर्चाचे प्रदेश महासचिव निखिल चव्हाण उल्हासनगर राकेश पाठक मणी शिंगोरांनी कपिल अडसूळ भावेश टोल व मोठ्या संख्येने पदाधिकारी हे देखील उपस्थित झाले होते आज देश मे मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी तिसरी बार हॅट्रिक जो करणे मैं उल्लासनगर युवा मोर्चा की तरफ से बधाई देना चाहता हूँ और हमारे मंडल अध्यक्ष सब युवा मोर्चा एस मोर्चा उत्तर भारतीय मोर्चा सब आगाड़ी को मैं धन्यवाद देना चाहता हूँ जो युवा मोर्चा ने जो नेहरू चौक पर प्रोग्राम का आयोजन किया हमारे प्रदेश के युवा मोर्चा के महासचिव निखिल चौहान जी जो इधर हमको टाइम दिए उनका भी मैं धन्यवाद करना चाहता हूँ और नरेंद्र मोदी जी को हमारे उल्लासनगर की तरफ से हार्दिक हार्दिक बधाई आज भारतीय जनता पार्टी के वती से और युवा मोर्चा के वती से नेहरू चौक पे भारतीय जनता पार्टी के और महायुति के एनडीए के तीसरी बार सरकार बनने जा रही है और हमारे देश के यशस्वी पंतप्रधान नरेंद्र मोदी जी तीसरी बार शपथ लेने जा रहे सवा सात बजे उनका शपथ ग्रहण होना है उसी अवसर पर हम सारे पार्टी के कार्यकर्ता नेहरू चौक पे इकट्ठा हुए और आतिशबाजी और मिठाई बांट कर ये दिन साझा कर रहे हैं क्योंकि हमें याद है इस दो महीने के इसमें इतना निगेटिव नेगेटिव देश में आ, फैल गया था मगर उसमें भी हमारे भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता एनडीए के कार्यकर्ताओं ने अथक प्रयत्न किए और उसके बाद 293 नाइन्टी सिक्स पे आज एनडीए आई है और बहुमत से आज तीसरी बार देश में सत्ता बना रही है उसी अवसर पे हम उस दिन को साझा करने के लिए सारे युवा यो, मोर्चा के पदाधिकारी भारतीय जनता पार्टी के पदाधिकारी एस मोर्चा हो उत्तर भारतीय मोर्चा हो सारे मोर्चा के पदाधिकारी नगर के एक दो तीन चार पांच मंडल के पदाधिकारी नेहरू चौक पे इकट्ठा हुए हैं और सारे यहाँ के लोगों में एक उत्साह का वातावरण है और जैसे ही मोदी जी ने शपथ ली उस समय हमारे लिए बहुत बड़ी ऊर्जा का समय था क्योंकि तीसरी बार चुन के आने का ये दूसरे व्यक्ति को सम्मान मिला है और वो हमारे एनडीए के नरेंद्र मोदी जी है मैं सारी जनता को उल्लासनगर की जनता को इस लोकसभा की जनता को बहुत बहुत आभार मानता हूँ क्योंकि इनके मत के कारण आज श्रीकांत शिंदे जी वहाँ पे मोदी जी के लिए एनडीए करके एक मत दे के आज सरकार ला रहे हैं और इस सरकार में जरूर दस साल में जो काम हुआ है उसके अलावा जो बचे हुए काम है अगले पांच साल में पूरे होंगे ऐसी आशा व्यक्त करते है और आज का ये हमारे लिए पार्टी के लिए और एनडीए के लिए त्यौहार है क्योंकि तीसरी बार हमारे देश के पंतप्रधान नरेंद्र मोदी जी शपथ ले रहे हैं इस इस दिन के हम उत्साह में साझरा कर रहे हैं इसका मैं सबकी तरफ से आप सबको अभिनंदन व्यक्त करता हूँ और मेरे दोनों शब्द कंप्लीट करता हूँ जय हिंद जय महाराष्ट्र आकाशनंद मीडिया उल्लासनगर माझ्या घडामोडींसाठी न्यूज ला सबस्क्राइब करा आणि बेल वर क्लिक करा